दोस्तों आईफोन 7 लगाने का तरीका अब देखें। ये मैंने ओपन करके रखा हुआ। तो सबसे पहले क्या करना है, आपने इसको अपने होम को इस साइड से इन करना है। ठीक है दोस्तों, इन करने के बाद आपने इसको एडजस्ट करना है यहाँ पे। इस साइड से तो इसको जो कनेक्टर है इसको ऊपर करके नीचे करके इसको इजी मेट्रिक इसको बैठा देना यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, अब हम नहीं है केबल लेनी है अपनी। दोस्तों इसको ये जो लॉक है ये आप नज़र आ रहे होंगे, इनमें अपने इसको एडजस्ट करना है। एडजस्ट करने के बाद ये जो सेंसर है ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, और अपने स्पीकर लेके स्पीकर को इसके ऊपर एडजस्ट करना है ताकि अच्छी तरह से ये बैठ जाए पर। अब इसके जो स्क्रू हैं वो टाइट कर देने हैं स्पीकर के। ठीक है दोस्तों, अब इसको कैमरा पर फोल्ड करके तो जो कैमरे का इसका जो लॉकर है या इसको हमने यहाँ पे ओके कर देना है। तो दोस्तों उसको हमने दोस्तों लगाने के बाद आपने देखने पे इसका जो है हम कैसे एडजस्ट करते हैं इसको। तो दोस्तों इसको आपने आराम से इधर रख देना है और सिल्वर स्क्रू इसके सेंटर में लगाना है आपने। ठीक है दोस्तों, और ये दो आप साइड में लगा दें। ठीक है दोस्तों, ये हमारा डिस्प्ले क्या हो गया। अब हम इसको मोबाइल पे एडजस्ट करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आप क्या करें, ये जो केबल है इसको आप पुश करें ताकि आपकी केबल इजी यहाँ पे लग सके। ठीक है दोस्तों,
है दोस्तों, लगाने के बाद आप इसके जो कनेक्टर है एलसीडी का और टच का वो लगा दें। लगाने के बाद दोस्तों आप इसको ऊपर से इसका कवर कर दें। तो दोस्तों उसके लिए आप पहले जो बड़ा पेच है वो लगाना है अपने अंदर की तरफ। और बाकी छोटे जो आपने लगाने हैं बाहर की तरफ। ठीक है दोस्तों, यह डिस्प्ले ओके हो गया। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, आपने इसको ऊपर से एडजस्ट करना है, ऊपर से कवर करना आपने। हो गया। इसका लॉक है, लॉक को आपने अंदर की तरफ एडजस्ट करना है। ओके। इसके बाद आपने इसको यहाँ से नीचे से पकड़ लेना है, इसके नीचे से टाइट कर देना है और साइड से खुला होगा कोई प्रॉब्लम नहीं, ऊपर से लॉक फिक्स हो गया। ठीक है, ये पकड़ लिया, इसको आप फिर अपने एडजस्ट कर देना यहाँ पे आराम से। एडजस्ट करने के बाद आप इसके जो बाहर वाले स्क्रू हैं वो लगा सकते हैं। ये था हमारा दोस्तों आईफोन 7 का 7 प्लस का डिस्प्ले। ठीक है दोस्तों।